जोधपुर शहर में सुबह हुई बारिश से सर्दी का असर बढ़ गया है। शहर में न्यूनतम तापमान 13 डिग्री दर्ज किया गया, जबकि अधिकतम तापमान 22 डिग्री दर्ज किया गया। आज सुबह ही शहर के अलग अलग हिस्सों में रुक रुक कर बारिश का दौर जारी रहा। 12 बजे के बाद हल्की धूप खिली और बादल छंट गए। बता दें कि पश्चिमी विक्षोभ का असर शुक्रवार शाम से ही प्रदेश में दिखने लगा था। प्रदेश के अजमेर के किशनगढ़, पाली, सोजत, नागौर में सुबह सुबह तेज बारिश हुई। इसके अलावा बीकानेर, जोधपुर, श्रीगंगानगर, हनुमानगढ़, चूरू, नागौर, सीकर, झुंझुनू, फतेहपुर सीकर, बाड़मेर, जैसलमेर में भी हल्की बारिश हुई। लवली कंडारा एनकाउंटर मामले में सीबीआई जांच के आदेश के बाद अब सबकी निगाहें इस मामले की सच्चाई पर टिक गई हैं। जोधपुर में करीब 3.25 साल पहले कथित पुलिस मुठभेड़ में मारे गए हिस्ट्री शीटर लवली कंडारा के मामले में सीबीआई जांच करेगी। पुलिस ने इसे एनकाउंटर करार दिया था, लेकिन लवली के परिजनों और रिश्तेदारों ने इसे पुलिस के हाथों मर्डर का मामला बताकर सीबीआई जांच की मांग की गई थी। तत्कालीन गहलोत सरकार ने अपना कार्यकाल खत्म होने से ठीक पहले इस मामले को सीबीआई जांच के लिए दिल्ली भेजा था। अब 9 जनवरी को सीबीआई ने दिल्ली में इस मामले को दर्ज कर लिया है और जांच दिल्ली स्पेशल पुलिस के डिप्टी एसपी मोहिंदर सिंह को सौंपी गई है। सीबीआई जांच के बाद अब सबको इंतजार है कि आखिर इसके परिणाम क्या होंगे और किस किस पर गाज गिर सकती है। जोधपुर में सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग के द्वारा दिव्यांगजनों के लिए कैंप का आयोजन किया गया। ये कैंप प्रताप नगर स्थित अम्बेडकर पार्क में आयोजित हुआ। कैंप में लाभार्थी सुविधाओं का लाभ ले रहे हैं। पुलिस थाना बालेसर के धारनिया भायला पालियाल नगर में अज्ञात चोरों ने दिया बड़ी चोरी को अंजाम। पीड़ित मेहराराम पुत्र भवराराम प्रजापत एवं नेवी में कार्यरत भाई हरखाराम के बंद मकान में चोरों ने बड़ी चोरी को दिया अंजाम। अज्ञात चोरों ने दोनों घरों में से 50 तोला सोने एवं 2 किलो से ज्यादा चांदी के जेवरात सहित 2 लाख रुपए रोकड़ पर किया हाथ साफ। देर रात्रि को चोरों ने 2 घरों में चोरी को दिया अंजाम। कार्यक्रम स्वागत संयोजक वरुण धनाडिया ने बताया कि इस कार्यक्रम में बच्चों से लेकर बुजुर्ग पुरुष महिलाएं भी लेंगे भाग। इस कार्यक्रम का उद्देश्य आम जन में खेलों के प्रति रुचि जागृत करना। क्रीड़ा भारती के प्रांत के सचिव ओम प्रकाश पुरोहित ने बताया कि इस अनूठे खेल महोत्सव में कई पारंपरिक खेलों का प्रदर्शन किया जाएगा। गौशाला मैदान के खेल आयोजन स्टेडियम में 11 को प्रातः 9:30 बजे होगा। इस आयोजन में गिल्ली डंडा, मलखम, ठिया लकड़ी, सतोलिया, कमला झपटा, छोड़ा कबड्डी, स्टेपू, शंकर कंकर और घी पाटिया जैसे खेल भी होंगे। खेलों में भाग लेने के लिए सभी खेल प्रेमियों से संपर्क कर आमंत्रण भी दिया गया है। 11 जनवरी शाम 6:30 बजे टाउन हॉल में सांस्कृतिक संध्या व जिजमाता सम्मान में शिव तांडव व धुन प्रयोग पर प्रस्तुति दी जाएगी। साथ ही मलखम का भी प्रदर्शन होगा। कार्यक्रम का आयोजन होगा व नाटकीय, जिसमें पंच परिवर्तन के बारे में बताया जाएगा। साथ ही संयोजक अग्राराम चौधरी ने बताया कि इस कार्यक्रम में एंट्री निःशुल्क रहेगी। सेंट्रल रेवेन्यू स्पोर्ट्स एंड कल्चरल बोर्ड के दिल्ली राजस्थान जोन की 2 दिवसीय स्पोर्ट्स मीट का उद्घाटन शुक्रवार सुबह शाला क्रीड़ा संगम गौशाला मैदान में हुआ। यहाँ ध्वजारोहण के साथ ही रंग बिरंगे गुब्बारे उड़ाकर स्पोर्ट्स मीट शुरू की गई। सीजीएसटी के अतिरिक्त आयुक्त महिपाल सिंह ने बताया कि कार्यक्रम के मुख्य अतिथि सीजीएसटी एवं केंद्रीय उत्पाद शुल्क जयपुर जोन के मुख्य आयुक्त महेंद्र रंगा थे। प्रतियोगिता में सीजीएसटी, आयकर विभाग और कस्टम विभाग के अधिकारी व कर्मचारी भाग ले रहे हैं। इसमें बास्केटबॉल, वॉलीबॉल, बैडमिंटन, एथलेटिक्स, लॉन टेनिस, कॉन्ट्रैक्ट ब्रिज, शतरंज, कैरम, बॉडी बिल्डिंग, स्क्वैश, फुटबॉल, टेबल टेनिस, तैराकी, क्रिकेट, हॉकी, बिलियर्ड्स, स्नूकर और कबड्डी प्रतियोगिता हो रही है। इसमें बास्केटबॉल, वॉलीबॉल, बैडमिंटन, एथलेटिक्स, लॉन टेनिस, कॉन्ट्रैक्ट ब्रिज, शतरंज, कैरम, बॉडी बिल्डिंग, स्क्वैश, फुटबॉल, टेबल टेनिस की स्पर्धाओं का आयोजन शाला क्रीड़ा संगम केंद्र गौशाला मैदान में, तैराकी का बोधी इंटरनेशनल स्कूल में, स्पार्टन अकादमी डीपीएस में क्रिकेट, जेएनयू ओल्ड कैंपस में हॉकी, उमेद क्लब में बिलियर्ड्स और स्नूकर व उमेद स्टेडियम में कबड्डी का आयोजन किया जा रहा है। ये थे आज के मुख्य समाचार। विस्तार से जानने के लिए पढ़ते रहिए दैनिक नवज्योति। दैनिक नवज्योति के YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और ताज़ा अपडेट के लिए बेल आइकॉन दबाएं।